नमस्कार साथियों, मैं आपका शशि कुमार घुगली, नेचुरल हीलिंग थेरेपिस्ट। मैं बड़े इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे आज बात करने लगा हूँ इस वीडियो में। ये वीडियो ख़ासकर उनके लिए जो लोग किसी की खर्राटों से परेशान हैं। आपको खर्राटे आते हैं पर आपको उससे कोई दिक्कत नहीं होती, पर आपके साथ रहने वाले लोगों को उससे काफ़ी तकलीफ़ होती है, उनकी नींद बर्बाद होती है। तो अगर आप ये पॉइंट सीखते हैं और अपने साथी को या अपने साथ रहने वाले को जिनको खर्राटे आते हैं उनको ये पॉइंट दे देते हैं हर रोज़ रात को, तो उससे उनके खर्राटे कुछ दिनों में बंद हो जाएंगे। ये पॉइंट पहले दिन से काम करता है। अच्छा, ये वीडियो लंबी हो सकती है, तो अगर पूरी वीडियो इसमें ना हो तो लिंक में डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में मैं यूट्यूब का भी लिंक दूंगा, जिससे आप पूरा वीडियो देखेंगे। होता क्या है, थारा अपना खर्राटे आते क्यों हैं, मैं इसके पीछे नहीं जाऊंगा, किस वजह से आते हैं। तो मैं सीधा ही आपको उस टॉपिक पे जाता हूं जिससे खर्राटे बंद होंगे। इस डायग्राम में आप देख सकते हैं, जो तस्वीर बनाई गई है, ये जो बिंदु है बीच वाला, यहाँ अपना चेस्ट का एरिया है। यहाँ लेडीज़ हैं या जेंट्स हैं उसी हिसाब से देख लें। चेस्ट के बिल्कुल बीचों बीच ये जो बिंदु है सेंटर में, इसको थोड़ा सा लंबा ऐसा लेंगे और इसको हम क्रॉस का ऐसा क्रॉस के जैसे अपना हाथ ऐसे करके रखेंगे, ऐसे करके रखेंगे छाती के बीचों बीच, इस एरिए और इस एरिए के सेंटर में, और हाथ ऐसे क्रॉस करके इसको 12 बार ऊपर की तरफ 1 2 रगड़ के ऐसे 12 बार नीचे से ऊपर की तरफ ऐसे क्रॉस करेंगे। 12 बार लेफ़्ट साइड और 12 बार राइट साइड। गलती ना हो, ध्यान दीजिए, पहले राइट साइड से शुरू करके लेफ़्ट साइड की तरफ 12 बार, फिर लेफ़्ट साइड से शुरू करके 12 बार राइट साइड की तरफ, लेफ़्ट से राइट। ऐसा करके दोबारा रिपीट करेंगे, 12 12 फिर 12 फिर 12। इतना करने मात्र से आपका खर्राटा लेना बंद हो जाएगा। और ये एक दिन में कंप्लीट बंद नहीं होगा, एक दिन में आपका टेम्परेरी कुछ घंटों के लिए उसका असर होता है। तो आप रेगुलर रात को अगर ये करते हैं कुछ टाइम तक, तो आप देखेंगे कि आपके पार्टनर का या आपके साथी का खर्राटे लेना धीरे धीरे बंद हो जाएगा। और इस पॉइंट को ख़ास बात सावधानी क्या रखनी है, जिनको डायबिटिक है, जिनको डायबिटीज़ है उनको ये पॉइंट ना दें। अगर देते हैं तो उनका शुगर लेवल चेक करके और देने के 2 दिन 3 दिन बाद दोबारा शुगर लेवल चेक करें। अगर उनका शुगर लेवल बढ़ रहा है तो फिर ये उनको नहीं दिया जाएगा। और ऐसी ही कुछ और ऑटो इम्यून डिजीज़ होती हैं, ऑटो इम्यून डिजीज़ में ये पॉइंट उनको नहीं दिए जाएंगे। बाकी नॉर्मल किसी को कोई प्रॉब्लम है, जिसको गठिया है उनको नहीं देंगे, डायबिटीज़ वालों को नहीं देंगे, और कोई ऑटो इम्यून डिजीज़ जिनको भी है, मैं बीमारियों का नाम ले लूँगा तो लंबा हो जाएगा, तो उन लोगों को ये पॉइंट नहीं दिया जाएगा। अदरवाइज़ किसी भी नॉर्मल पर्सन को ये पॉइंट देने से खर्राटे बंद हो जाते हैं। धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक करें और शेयर भी करें, ताकि ज़्यादातर लोगों को इसका लाभ मिल सके। दुनिया बड़ी परेशान है खर्राटों की वजह से, तो इसको सीखें और करें और चैन की नींद सोएं। धन्यवाद।